सबसे बड़ी समस्या सर्दियाँ आ चुकी हैं और गुड़ की चाय हमें मिल नहीं रही और गुड़ की चाय बनती नहीं है, फट जाती है। तो इसमें गलती आप लोग करते हो, इसलिए फट जाती है वो। ऐसा नुस्खा लेकर आया हूँ। गुड़ की चाय कितना भी उबाल लो बिल्कुल नहीं फटेगी, कितना भी कुछ भी कर लो लेकिन गुड़ की चाय फटेगी नहीं। क्योंकि एक मिस्टेक आप करते हो इसलिए आपकी चाय फट जाती है। और आप लोग तो जानते हो गुड़ हमारे लिए कितना सेहतमंद होता है, कितना फ़ायदेमंद होता है, ये आप भी जानते हैं। अगर किसी से पूछे भैया गुड़ की चाय पिला दो तो बोलते हैं अरे भैया नहीं, हमसे नहीं बनती, गुड़ की चाय फट जाती है, हम नहीं बना सकते। तो बहुत ही सिंपल ट्रिक है, छोटी सी ट्रिक है दोस्तों, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और गुड़ की चाय बनाकर आप सर्दियों में यूज कर सकते हैं क्योंकि गुड़ के फ़ायदे काफ़ी हैं। तो समय ख़राब नहीं करते, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, अमेजिंग हरियाणवी किचन में आपका स्वागत है। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना क्योंकि इस वीडियो का लोगों को भी फ़ायदा मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड़ वाली चाय तो मैं बता रहा हूँ आपको कि गुड़ वाली चाय फटेगी नहीं, लेकिन ये इतनी फ़ायदेमंद चाय है जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। जो चाय बनाने का तरीका मैं लेके आया हूँ ना, कि ये सर्दी जुकाम जितनी भी बीमारी होगी ना, सर्दियों में कफ की प्रॉब्लम रहती है, खांसी की प्रॉब्लम रहती है और सूखी खांसी जो मिटती नहीं है, उसके लिए भी रामबाण इलाज है। और इसमें क्या क्या डालूँगा एक प्रकार से ये आयुर्वेदिक चाय भी हो जाएगी। और वो भी बता रहा हूँ कि गुड़ की चाय फटेगी नहीं बिल्कुल भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और सूखी खांसी जो मिटती नहीं है उसके लिए भी रामबाण इलाज है। और इसमें क्या क्या डालूँगा एक प्रकार से ये आयुर्वेदिक चाय भी हो जाएगी। और वो भी बता रहा हूँ कि गुड़ की चाय फटेगी नहीं बिल्कुल भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले ले रहा हूँ मैं एक पतीला, पतीला या भगोना, जो भी चाय बनाने का बर्तन हो आप वो ले सकते हैं। और इसमें मैं ले रहा हूँ 1 कप पानी। जी हाँ, 1 कप पानी। ये थोड़ा सा बड़ा कप है मेरा। आप चाहे तो 2 कप पानी भी ले सकते हैं, मैं यहाँ पर 1 कप के हिसाब से दिखा रहा हूँ। 1 कप पानी इसके अंदर मैंने लिया है। पानी के अंदर लाना है उबाला। तो पानी के अंदर सबसे पहले हम लाएंगे बॉयल। तो बॉयल जब तक आ रहा है तब तक हम कुछ और कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है अदरक। अदरक का फ्लेवर चाय के अंदर बहुत अच्छा आएगा। और मैं आपको बता रहा हूँ खांसी जुकाम कफ ये सब भी ठीक हो जाएंगे। यहाँ पर मैं 1 इलायची ले रहा हूँ स्वाद के अनुसार। कफ के लिए और खांसी के लिए, सूखी खांसी के लिए तो रामबाण इलाज है। दोनों ही ट्रिक मैं इसके अंदर बता रहा हूँ। अब यहाँ पे मैंने लिए हैं 2 तुलसी के पत्ते। जी हाँ, 2 तुलसी के पत्ते लिए हैं। और अब क्या करेंगे, इसे कूटेंगे। और कई लोग होते हैं जो इसके अंदर अदरक घिस के डालते हैं। तुलसी के पत्ते इतने फ़ायदेमंद होते हैं कि जो आपका कफ है ना, जो पुरानी खांसी है, वो सारा का सारा तुरंत ठीक कर देगी। अगर 2 बार आपने ये चाय पी ली ना तो खांसी जुकाम, अगर आपको बुखार भी है तो ये तुरंत ठीक कर देगी। अगर आपको बुखार है तो भी आप ये ले सकते हैं। तो इसको हम कूट लेंगे। तो इसको हमने कूट लिया है। अब चलते हैं पानी की तरफ। तो पानी हमारा यहाँ पर हो चुका है बॉयल। अब सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें डालेंगे गुड़। जी हाँ, गुड़। तो यहाँ पर मैं लगभग 1 चम्मच के करीब गुड़ ले रहा हूँ। मीठा आपको जितना पसंद हो और गुड़ कोई भी हो आपको गुड़ लेना है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। पुराने से पुराना गुड़ ले सकते हैं, नए वाला गुड़ ले सकते हैं। डाल देंगे इसमें। तो 1 टेबल स्पून के आसपास ले रहा हूँ। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1 टीस्पून के आसपास मैं ले रहा हूँ चाय पत्ती। अब कई लोग सवाल करते हैं कि चाय पत्ती कौन सी लेनी है। तो आप आपके लोकल शहर में जो भी चाय पत्ती मिलती है आप कोई सी भी चाय पत्ती ले सकते हैं। तो 1 टीस्पून चाय पत्ती मैंने इसके अंदर डाली। अब इसी के साथ में डालेंगे अदरक, इलायची और जो तुलसी का हमने पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे।
अब गलती यहाँ पर क्या करते हैं कि सबसे पहले इसमें दूध डाल देते हैं। तो दूध आपको पहले डालना नहीं है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले इसे हमें पकाना है। पहले गुड़ को करना है मेल्ट। जी हाँ, सबसे पहले गुड़ को मेल्ट करना है। गुड़ को मेल्ट करके 2 मिनट तक पकाना है। जब तक गुड़ मेल्ट हो जाए और ये पके तब तक इसे हमें पकाना है। यहाँ पर गलती यही होती है कि गुड़ मेल्ट होता नहीं और आप दूध डाल देते हैं। तो अब दूध कैसे डालना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर हमने 1 कप पानी लिया था, उसी हिसाब से 1 कप दूध ले रहा हूँ। दूध डालने का तरीका बताऊंगा। तो इसमें जो सबसे बड़ी गलती आप करते थे ना, वो ये है कि आप इसमें ठंडा दूध डाल देते हैं। जी हाँ, आपको ठंडा दूध नहीं डालना है, दूध आपको बिल्कुल गर्म डालना है। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। ठंडा दूध डालोगे और गुड़ कच्चा होगा, तुरंत आपकी चाय फट जाएगी। सबसे बड़ी मिस्टेक यही होती है। दूध बिल्कुल गर्म करके डालना है इसमें, बिल्कुल गर्म दूध डालना है इसमें, बॉयल किया हुआ। अगर आप इसमें गर्म दूध डालोगे तो आपकी चाय कभी नहीं फटेगी। बस ये एक ट्रिक थी, तो आपको ध्यान रखना है। पहली ट्रिक क्या थी, पहले आपको गुड़ को अच्छे से मेल्ट करना है, और दूसरी ट्रिक आपको इसमें दूध गर्म डालना है। जी हाँ, बस इतना आप करके देख लीजिएगा, कभी भी आपकी चाय फटेगी नहीं। तो इसमें एक उबाला ले लेंगे। तो ये देखिए, इसमें उबाला आ चुका है। ये देखिए, तो ये देखिए चाय हमारी फट रही है नहीं फट रही है। आपको उबाला आने तक इसका फ्लेम करना है बिल्कुल हाई। एक बार उबाला आने तक इसका फ्लेम हाई करना है। तो हाई फ्लेम करके इसमें उबाल आ चुका है, और दिख रही है आपको कि हमारी चाय कहीं फटी है, नहीं फटेगी। तो 2 ट्रिक थी, एक तो गुड़ को अच्छे से मेल्ट करना है, और दूसरी चीज़ दूध हमारा बिल्कुल गर्म होना चाहिए। ये देखिए आप, बिल्कुल कहीं भी चाय नहीं फट रही। मैं चाय पीता हूँ बिल्कुल कड़क, तो मैं इसे कम से कम 2 मिनट तक पका लूँगा। तो मैं इसको कम से कम 2 मिनट तक और उबालूँगा। आप अपने हिसाब से उबाल लें, आप अपने हिसाब से इसे उबाल लें, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ कहीं भी चाय नहीं फट रही है। ये देखिए आप, अगर फटनी होती ना तो तुरंत, जैसे मैं इसमें दूध डालता तो तुरंत फट जाती। ठंडा दूध डालेंगे 100% फटेगी, और अगर गुड़ को मेल्ट नहीं करेंगे तो भी फटेगी। मैं कड़क चाय पीता हूँ, इसलिए इस तरीके की बना रहा हूँ। और ये देख लीजिए, कहीं भी चाय नहीं फटी है। मैंने 2-2.5 मिनट इसको और उबाल लिया है। अब गैस को कर देंगे बंद। ये थी ट्रिक। गुड़ की चाय बनाइए और लोगों को भी शेयर कीजिए। लोग बोलते हैं ना कि गुड़ की चाय फट जाती है, अरे भाई नहीं फटेगी, ट्रिक आपको आनी चाहिए बस। तो बस इसको गरम गरम सर्व कीजिए। जैसे मैंने आपको बताया, सर्दी में खांसी जुकाम या कफ वगैरह आपको है तो बिल्कुल नहीं रहेगा। और ये लीजिए, कितनी बेहतरीन गुड़ की चाय हमारी बनकर तैयार हुई है। कफ की, खांसी की, जुकाम की और बुखार की अगर आपको प्रॉब्लम है तो उसमें आप ये यूज कर सकते हैं। तो बस ये ट्रिक थी, इसे आप फॉलो कीजिए और इस तरीके से एक बार चाय बनाकर देखिए, आपकी चाय भी बिल्कुल नहीं फटेगी। और गुड़ तो हमारे लिए फ़ायदेमंद होता ही है। तो इस तरीके से चाय बनाइए और गर्मा गर्म पीजिए। आई होप आप सबको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलना, और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।